तो गाइस स्वागत है आप सभी का हमारे छोटे से वीडियो के अंदर। दुकान पे चल पड़े हम, देख लो। चलिए आज आपको पूरा दुकान का टूर दिखाते हैं। ये दोनों हमारी गाड़ियाँ हैं, पता है, ये साइन और ये टीवीएस, ये हमारी है। महाराज जी सोए हुए हैं। चलिए चलते हैं। आज मेरे बाल कैसे लगे को कमेंट में बताओ कि आज मेरे पास बाल ठीक लग रहे हैं, कैसे लग रहे हैं तो नहीं, आप बताओ कमेंट करके। ठीक हो सकते हैं आज बंदी अभी इतना काम हुआ है गाइस, फिर से हम लोग एक बार घर की ओर निकल पड़े हैं। फोन उल्टा पकड़ लिया मैंने, 1 मिनट। हाँ ठीक है, और थोड़ा फोन उल्टा पकड़ लिया था भाई। टोमेटो है मेरे हाथ में और घर जा रहा हूँ अपने रोटी बनाने के लिए। टोमेटो तोड़ दिए मैंने, गिर गए यार नीचे, वहाँ पर गंदी जगह पर गिर गए टोमेटो। भाई साहब क्या करना, मेरी बहुत से आता है मेरे को कि क्या ही कर सकता हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता, इतनी ऊपर से गर्मी। अरे ऊपर देखना मत आप लोग, कभी भी नहीं मर जाओगे। बहुत ज़्यादा गर्मी है, इतनी गर्मी कभी भी नहीं हुई मेरे को। घर पे यहाँ पे ये हमारी गाड़ी अभी सुबह से इधर ही खड़ी है। आज बोल रहे हैं कि इधर से कुछ टूट गया है, पानी मोटर का सही कराने का बोल रहे हैं। अभी आ गया मैं घर पे। टोमेटो भी हैं, लेकिन टोमेटो गिर के गंदी जगह पे फूट गए नीचे से। नारियल पीना है तो ऑर्डर दे देना आपके भाई को। बस भाई साहब हालत ख़राब हो जाती, इतनी गर्मी है, क्या कर सकते हैं, क्या बताऊँ मैं। गर्मी है बहुत ज़्यादा। देखो वो दिख रहा है, वो भी चमक रहा है ऊपर से, साल इतनी गर्मी है। बेल बजाते हैं, बेल बंद है, कैसे बजेगी। दरवाजा खोलने तो पहले हमको तो साला आईफोन तो मेरे को लेना ही पड़ेगा, जैसे तैसे करके छोटा आईफोन लेना पड़ेगा सेकेंड हैंड हाल फिलहाल के लिए। और अब मैं भूतिया घर के अंदर एंटर हो चुका हूँ। गाइस एक बार ये देखना, आप सुनना, हाँ ठीक है, एक बार सुनना। ये हम भूतिया घर के अंदर एंटर हो चुके हैं। साला इतना ऐसे आवाज करता है कि फैन ऑन करो पहले तो। अभी क्या करना है मेरे को, आप लोग सोच भी नहीं सकते होंगे। अभी तो इतने कपड़े पड़े हैं, और ये तो रात को धो दिए हैं, अभी सुखाने हैं इनको भी। और इसके अंदर से सकते हो तो अभी इसके अंदर भी बहुत हैं।
अब अकेला इंसान क्या क्या कर सकता है साले, वो दोनों तो यार ऐसे कुछ काम नहीं करते हैं, सभी यार मेरे को करना पड़ता है, अकेले से नहीं होता है इतना। अभी मेरी उम्र तो हो गई है, अकेले से नहीं होता, अब मेरे घुटने भी दर्द करते हैं, अकेले से भाई नहीं होता। अब मैं नहीं रहा बच्चा, मेरी जवानी अब ख़त्म हो गई है, मैं जवान नहीं रहा। और ये देखो धोने के भी पड़े हैं यार, ये देखो सुबह दूध लाया था, दूध खा के चले गए, धोया नहीं इन्होंने की। सालों को खाने के लिए तो बहुत दिखता है, लेकिन धोने के लिए काम के लिए कुछ नहीं दिखता। आँख चलिए अभी मैं तो ऐसे ही करूँगा कि इसके अंदर से डायरेक्ट इसके अंदर ही करूँगा। साला कौन निचोएगा इसको, अंदर से चॉकलेट निकल रहा है इसका। ऐसे ये हो गया, यहाँ से नल चालू कर लेते हैं। ये हो गया नल चालू, ये आने लग गया पानी, पहले भरने देते हैं हम एक बार, फिर इसे इधर से देके इधर डालने देंगे। अब मेरे को काम करना है गाइस, तो सॉरी माफ़ कर देना मुझे, क्योंकि मैं दिखा नहीं सकूँगा, क्योंकि मेरे पास स्टैंड भी नहीं है, और ऐसे फ़ोन रखूँगा तो भी कल ही तो रेडी फ़ोन नया करवा के लाया है, और अभी भी रख दूँगा तो टूट जाएगा, तो मेरे उससे हो जाएगा मुश्किल। इसीलिए बिना स्टैंड के मैं रिक्शा नहीं ले सकता, मेरा 2026 बहुत ख़राब चल रहा है, इसीलिए तो बस दिखा नहीं पाऊँगा, माफ़ कर देना। अगली वीडियो में और कुछ होगा तो ज़रूर मैं दिखा दूँगा आपको, इतना कर देना। मैं एक बात बोलता हूँ प्यार से आप लोगों को, और आप भी दिल से प्यार से समझ सको तो कर देना। तो मैं ये बात बोलना चाहता हूँ कि वीडियो को प्लीज़ एक ऐसा वाला थंबनेल दे दीजिए लाइक, और एक वो सब्सक्राइब दबा दीजिए, ब्लैक बटन है नीचे वो वाला, और एक प्यारा सा आपका कमेंट कोई भी कर दो कि हाँ ऐसा ऐसा, और हो सके तो शेयर कर देना। बस इतना ही बोलना चाहता था। थैंक यू, धन्यवाद। हमारे भारत की जय हिंद, जय भारत।